हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। चलिए आज इस वीडियो में बताऊंगा कि मैसेज का टोन कैसे बदलते हैं, यानी मैसेज का टोन कैसे लगाते हैं, इस वीडियो में बताऊंगा। ठीक है, सबसे पहले आप सेटिंग पर क्लिक कीजिएगा, उसके बाद स्क्रॉल कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद ऐसा फेस खोल के आएगा। उसके बाद स्क्रॉल करने के बाद सिमोन का रिंगटोन आप चेंज करना चाहते हैं तो वहाँ से कर सकते हैं। सिम टू का चेंज करना चाहते हैं वहाँ पर कर सकते हैं, तो सिमोन पर हम क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आप जो भी लगाना चाहते हो वह अपना इच्छा अनुसार लगा सकते हैं। देखिए हम ई लगाना चाहते हैं यहाँ पर, ना तो ई लगा सकते हैं। देखिए मेरा ऐसा मैसेज का, ठीक है, समझिए। तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ना भूलिए। अगले वीडियो के साथ मिलता हूँ। ओके बाय, टेक केयर।